दोस्तों, अगर आप सर्दी ज़ुकाम से परेशान हैं तो आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक ऐसा काढ़ा जो आपको 10 मिनट में ही खांसी ज़ुकाम से बहुत जल्द आराम मिल जाएगा। सबसे पहले हम 2 कप पानी लेंगे, उसमें हम 2 टुकड़े अदरक के डालेंगे, 2 लहसुन, 2 लौंग, 4 काली मिर्च, 2 मुनक्के, 1 बादाम, थोड़ा सा गुड़, 1 चुटकी नमक और अजवाइन डाल के इसको हम अच्छे से खौला लेंगे। जब ये अच्छे से खौल जाए और पानी 1 कप बचे तो अब आप इसको थोड़ा गरम पी लें। इससे आपको फ़ौरन आराम मिल जाएगा। अगर काढ़ा पसंद आए तो दूसरों को भी इसका फ़ायदा पहुँचाएँ। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।